कभी मोहब्बत तक छोड़ देती है और खाक ओढ़ लेती है जहां इश्क जमीन से भी वफादार साबित हुआ के समंदर में छुपी एक ऐसी कहानी जो वक्त के तूफानों से बच ना सकी मगर इश्क में अमर हो गई एक कहानी है सस्सी पन्नों की बहुत पुरानी बात है सिंह के एक राजा के यहां बेटी का जन्म हुआ ससी एक राजा की बेटी थी मगर जन्म के बाद मजूमियों ने कहा ये लड़की बादशाह के लिए मनमूस है ये बच्ची अगर महल में रही तो महल पर पाग हो जाएगा। राजा ने इसे दरिया के हवाले कर दिया दरिया ने बच्ची को महफूज किनारे पर छोड़ा एक नेक दिल धोबी ने इसे बचाया और परवरिश की और इसे अपना लिया। इसका नाम रखा ससी और यू एक शेजादी धोपी की बेटी बनी सस्सी बड़ी हुई तो बेमिसाल हुसैन की मालिक बन गई पन्नू, बलोचिस्तान के इलाके एक कबीले का शहजादा था ससी की खूब की कहानी सुनकर आया वो कपड़े दिलवाने इसके शहर आया ससी को पहली बार देखा और ससी को देखते ही दिल आ गया पहली नजर और दोनों दिल एक हो गए जब मोहब्बत खुलकर जाहिर हुई पन्नू ने ससी से निकाह कर लिया मगर पन्नू के भाई राति ना थे जब पन्नू के भाइयों को ये बात मालूम हुई वो नाराज हो गए चलाकी से पन्नू को ले गए और इसे शराब पिलाकर कर ससी से दूर ले गए ससी को जब पता चला वो नंगे पाव तन्हाओ तब एहरा में निकल पड़ी ससी तन तनहा बगैर थी सवारी और हफाजत के बलूचिस्तान के सहरा की जानब और पन्नू पन्नू पुकारती रही रेत पहाड़ प्यास धूप सबर और इश्क एक दिन सस्ती थक कर जमीन पर गिरी और सेहरा में बेहोश हो गई पेट ने इसे अपने अंदर बहन कर लिया जब पन्नू को होश आया वो भी सस्सी को ढूंढता इसी जगह आया और ससी ससी पुकारता सस्सी कहा जाता है कि पन्नू भी बाद में इसी जगह पहुंचा और एक ने अपनी मोहब्बत के कदमों के निशान पर हमेशा के लिए सो गया और जमीन ने उसे भी समेट लिया इस जिसम में दफन हो गया मगर रूह में जिंदा रहा। मोहब्बत ताकतवर होती है मगर हर मोहब्बत को मंजिल नहीं मिलती सची पनु हमें सिखाते हैं कि सच्चा इश्क फना नहीं होता वो अमर हो जाता है ससी पन्नू मर गए, मगर मोहब्बत जिंदा रही कहानी कार के साथ है, जा इश्क सिर्फ़ नहीं अकीदा है और अब कहानी के अख्ताम पर कहानी कार की तरफ से आपके लिए एक छोटा सा क्विज अपने जवाब हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा